राशा बानी साहब तशरीफ ले आएंगे आज इंदिरा जी नहीं अगली मैं कहानी बड़ी हैवी चलाने लगा मैं दुई तस्वीर इन्होंने इस बार नहीं दिया ना पहचान को कुछ तो मैं बहुत धमाला पाऊंगा इनके साथ के याद रखे नहीं अभी एक तस्वीर एक मिनट चांस चाहिए होता है एक मिनट सबल भाई हमें तो चांस चाहिए होता है दास करके वो कहते हैं बस ये चुप बंदा है चुप ही रहे तो हम अपनी गेमें चलाते रहे और ये वैसे भी चुप है खामोश है अब चाइना अब